रात के इस आखिरी और तारीक पहर में जब पूरा शहर गहरी नींद की वादियों में गुम हो चुका है और चारों तरफ एक सर्द बोझल खामोशी छाई हुई है मेरी रूह तेरी यादों की मदहम सी, शमा रोशन करके तन्हाई के आस्ताने पर सर झुकाए बैठी है। मैं जब भी अपने कमरे का दीप बुझाकर खिड़की के शीशे से बाहर फीले इस बेइंतहा सन्नाटे को तकता हूँ तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो और माजी के वो तमाम हसीन पाकीज़ा और शादाब लम्हात एक करके मेरी आँखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हूँ। तुमसे जड़े वो बेपरवाह दिन, वो शाम के सायों में नदी के किनारे खामोश बैठकर एक दूसरे की सांसों का शोर सुनना और रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आंखों में अपने कल के खूबसूरत ख्वाब बनना अब बस मेरी सुबह। रंग और दास जिंदगी का वाहिद कीमती सरमाया बन चुका है। मैंने अक्सर तन्हाई की तो भी और बुझल लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर इंसान का दिल भी कितना नादान और ज़िद्दी होता है, जो इन हाथों की गरमाइश और नरम छून को कभी नहीं भूल पाता। जो इसे एक दिन यूं रास्ते के दरमियान खिला अधूरा और बखरा हुआ छोड़कर दूर चले जाते हैं। तुमने तो बदलते हुए हालात के साथ इतनी सफाई बेदर्दी और खामोशी से अपना रास्ता बदल लिया, जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे, जैसे वो किए गए तमाम वादे और कसमें महज हुआ का एक आरज़ी और बेअसर झुमका थी। पर मेरा ये नादान दिल आज भी असीदास और वीरा मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़ कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास और मुरझाए हुए चेहरे को देखकर मुझे तरह तरह की नसीहतें करते हैं और कहते हैं कि तुम्हें हाल को खूबसूरत बनाने के लिए माजी के बोझल सायों को अपने दिल से निकाल फीको पर मैं इन बेखबर और नावाकिफ दुनिया वालों को कैसे समझाओ कि मेरी मौजूदा सांसी तो इन्हीं पुरानी यादों के सहारे चल रही है। और अगर मैंने तुझे अपने हाफिज़े से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई वजूद या निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहा खाने में एक मूल गोहर की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद जरिया है
जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहले शादाब बूंद मेरे खिड़की के शीशे पर कर कर बिखरती है, तू मुझे वो तमाम पुराने भीगे साबुन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश के खतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बरसात होती है, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती है, और वही मिट्टी की सुगंधी खुशबू झाड़ों से भीगती है। पर मेरे हाथ अब बालकल खारी और ठंडे हैं, और दिन में तेरा वो नरम लम्स और दिल का करार मौजूद नहीं है। मुझे अपने खालिक से या अपनी सियाह तकदीर की किताब से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और बेलौस चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शिकवे के तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे इस कायनात के किसी भी कोने में रहो, जिसकी दुनिया को भी अपने वजूद और नूर से माता कर रहे हो। मेरी बस अपने रब से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया खोने वाला दिन बाहर की खुशबू लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आँखों में कभी अदासी का कोई धुंधला साया न ठहरे। मैं तुम्हें उस तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों, इन तहरीरों और दिलकश लफ्जों की कालब में ढालता रहूंगा। काका ये आने वाला जमाना जान सकी कि कैसी चाहत भी थी जो विशाल से रात के इस आखिरी और तारीख पहर में जब पूरा शहर गहरी नींद की वादियों में गुम हो चुका है, और चारों तरफ एक सर्द बूझल खामोशी छाई हुई है मेरी रूह तेरी यादों की मदाम से, शम रोशन करके तन्हाई के आस्ताने पर सर झुकाए बैठी है। मैं जब भी अपने कमरे का दीप बुझा कर खिड़की के शीशे से बाहर फीले इस बेइंतहा सन्नाटे को तकता हूँ तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो, और माजी के वो तमाम हसीन पाकीज़ा और शादाब लम्हाते एक करके मेरी आंखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हो। तुमसे जुड़े वो बेपरवाह दिन, वो शाम के सायों में नदी के किनारे खामोश बैठ कर एक दूसरे की सांसों का शोर सुनना, और रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आंखों में अपने कल के खूबसूरत ख्वाब बनना।
अब बस मेरी इस बेरंग और अदास जिंदगी का वाहिद कीमती सरमाया बन चुका है। मैंने अक्सर तन्हाई के इन तवील और बोझल लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर इंसान का दिल भी कितना नादान और जिद्दी होता है, जो इन हाथों की गरमाइश और नरम छून को कभी नहीं भूल पाता जो से एक दिन यूं रास्ते के दरमियान अकेला अधूरा और बखरा हुआ छोड़कर दूर चले जाते हैं तुमने तो बदलते हुए हालात के साथ इतनी सफाई बेदर्दी और खामोशी से अपना रास्ता बदल लिया, जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे। जैसे किए गए तमाम वादे और कसमें महज हुआ का एक आरज़ी और बेअसर झुमका थी, पर मेरा ये नादान दिल आज भी उसी अदा से और वीरान मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास और मुरझाए हुए चेहरे को देख कर मुझे तरह तरह की नसीहतें करते हैं और कहते हैं कि अपने हाल को खूबसूरत बनाने के लिए माजी के इन बोझल सायों को अपने दिल से निकाल फेंको, पर मैं इन बेखबर और नावाकिफ दुनिया वालों को कैसे समझाओ कि मेरी मौजूदा सांसें तो इन्हीं पुरानी यादों के सहारे चल रही हैं। और अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई वजूद या निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को, हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहाने में एक अनमोल गोहर की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद जरिया है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली शादाब बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर गर कर बखरती है, तो मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश के कतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बरसात होती है, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती है, और वही मिट्टी की सोहंदी खुशबू चारों से फैलती है। पर मेरे हाथ अब बिल्कुल खाली और ठंडे हैं, और इनमें तेरा व नर्म लम्स और दिल का करार मौजूद नहीं है। मुझे अपने खालिक से या अपनी सियातों के तीर की किताब से कोई शुक्वा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और बेलौस चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शिकवे की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे इस कायनात के किसी भी कोने में रहो, जिसकी दुनिया को भी अपने वजूद और नूर से मातर कर रहे हो। मेरी बस अपने रब से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया आने वाला दिन बाहर की खुशबू लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आँखों में कभी अदासी का
रात के इस आखिरी और तारीख पहर में जब पूरा शहर गहरी नींद की वादियों में गुम हो चुका है और चारों तरफ एक सर्द बोझल खामोशी छाई हुई है मेरी रूह तेरी यादों की मदहम सी, शमा रोशन करके तन्हाई के आस्ताने पर सर झुकाए बैठी है। मैं जब भी अपने कमरे का दीप बुझाकर खिड़की के शीशे से बाहर फीले इस बेइंतहा सन्नाटे को तकता हूँ तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो और माजी के वो तमाम हसीन पाकीज़ा और शादाब लम्हात एक करके मेरी आँखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हूँ। तुमसे जड़े वो बेपरवाह दिन, वो शाम के सायों में नदी के किनारे खामोश बैठकर एक दूसरे की सांसों का शोर सुनना और रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आंखों में अपने कल के खूबसूरत ख्वाब बनना अब बस मेरी सुबह। रंग और दास जिंदगी का वाहिद कीमती सरमाया बन चुका है। मैंने अक्सर तन्हाई की तो भी और बुझल लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर इंसान का दिल भी कितना नादान और जिद्दी होता है, जो इन हाथों की गरमाइश और नरम छून को कभी नहीं भूल पाता। जो से एक दिन यूं रास्ते के दरमियान खिला अधूरा और बखरा हुआ छोड़कर दूर चले जाते हैं। तुमने तो बदलते हुए हालात के साथ इतनी सफाई बेदर्दी और खामोशी से अपना रास्ता बदल लिया। जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे, जैसे वो किए गए तमाम वादे और कसमें महज हुआ का एक आरज़ी और बेअसर झुमका थी। पर मेरा ये नादान दिल आज भी असीदास और वीरा मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़ कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास और मुरझाए हुए चेहरे को देखकर मुझे तरह तरह की नसीहतें करते हैं और कहते हैं कि तुम्हें हाल को खूबसूरत बनाने के लिए माजी के बोझल सायों को अपने दिल से निकाल फीको पर मैं इन बेखबर और नावाकिफ दुनिया वालों को कैसे समझाओ कि मेरी मौजूदा सांसी तो इन्हीं पुरानी यादों के सहारे चल रही है। और अगर मैंने तुझे अपने हाफिज़े से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई वजूद या निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहा खाने में एक मूल गोहर की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद जरिया है।
जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहले शादाब बूंद मेरे खिड़की के शीशे पर कर कर बिखरती है, तू मुझे वो तमाम पुराने भीगे साबुन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश के खतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बरसात होती है, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती है, और वही मिट्टी की सुगंधी खुशबू चारों सौ भीगती है। पर मेरे हाथ अब बालकल खाली और ठंडे हैं, और इनमें तेरा वो नरम लम्स और दिल का करार मौजूद नहीं है। मुझे अपने खालिक से या अपनी सियाह तकदीर की किताब से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और बेलौस चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शिकवे के तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे इस कायनात के किसी भी कोने में रहो, जिसकी दुनिया को भी अपने वजूद और नूर से माता कर रहे हो। मेरी बस अपने रब से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया खोने वाला दिल बाहर की खुशबू लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आँखों में कभी अदासी का कोई धुंधला साया न ठहरे। मैं तुम्हें उस तड़पते हुए जज्बे को इन गुनों, इन तहरीरों और दिलकश लफ्जों की कालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये आने वाला जमाना जान सके कि कैसी चाहत भी थी जो विशाल से रात के इस आखिरी और तारीख पहर में, जब पूरा शहर गहरी नींद की वादियों में गुम हो चुका है, और चारों तरफ एक सर्द बोझल खामोशी छाई हुई है। मेरी रूह तेरी यादों की मदहम सी, शमा रोशन करके तन्हाई के आस्ताने पर सर झुकाए बैठी है। मैं जब भी अपने कमरे का दीप बुझाकर खिड़की के शीशे से बाहर फीले इस बेइंतहा सन्नाटे को तकता हूँ तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो, और माजी के वो तमाम हसीन पाकीज़ा और शादाब लम्हात एक करके मेरी आँखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हूँ। तुमसे जड़े वो बेपरवाह दिन, वो शाम के सायों में नदी के किनारे खामोश बैठकर एक दूसरे की सांसों का शोर सनना, और रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आंखों में
के खूबसूरत ख्वाब बनना अब बस मेरी सुबह। रंग और दास जिंदगी का वाहिद कीमती सरमाया बन चुका है। मैंने अक्सर तन्हाई की तो भी और बुझल लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर इंसान का दिल भी कितना नादान और ज़िद्दी होता है, जो इन हाथों की गरमाइश और नरम छून को कभी नहीं भूल पाता। जो इसे एक दिन यो रास्ते के दरमियान खिला अधूरा और बखरा हुआ छोड़कर दूर चले जाते हैं। तुमने तो बदलते हुए हालात के साथ इतनी सफाई बेदर्दी और खामोशी से अपना रास्ता बदल लिया। जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे, जैसे वो किए गए तमाम वादे और कसमें महज हुआ का एक आरज़ी और बेअसर झुमका थी। पर मेरा ये नादान दिल आज भी असीए दास और वीरा मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़ कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास और मुरझाए हुए चेहरे को देखकर मुझे तरह तरह की नसीहतें करते हैं और कहते हैं कि तुम्हें हाल को खूबसूरत बनाने के लिए माज़ी के बोझल सायों को अपने दिल से निकाल भी को पर मैं इन बेखबर और नावाकिफ दुनिया वालों को कैसे समझाओ कि मेरी मौजूदा सांसी तो इन्हीं पुरानी यादों के सहारे चल रही है। और अगर मैंने तुझे अपने हाफिज़े से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई वजूद या निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहा खाने में एक मूल गोहर की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद जरिया है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहले शादाब बूंद मेरे खिड़की के शीशे पर कर कर बिखरती है, तू मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश के खतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बरसात हो